देवेंद्र सिंह कह रहे हैं, सर के नाम लेके कह रहे हैं कि बोका है। अब लगता है आपको कोई बच्चा ऐसा बोलेगा? अगर वो बच्चा होता, वो पढ़ाई लिखाई करता, अगर वो शिक्षित होता, मम्मी पापा ने कुछ सिखाया होता, तो अपने टीचर्स को ऐसे तो ना बोलता। तुमसे तो बिना लिए कुछ पढ़ा रहा है, अब उसके बाद भी तुम टीचर को उल्टा सीधा बोल रहे हो, मतलब तुम बच्चा तो हो नहीं। और अगर तुम बच्चे हो तो तुम बच्चे कहलाने लायक नहीं हो।